हे गाइस, हैव यू एवर वंडर्ड, कभी सोचा है आपने किसी को जमाई लेता हुआ देखो तो हमें भी क्यों जमाई आती है? जमाई का ताल्लुक सिर्फ नींद से नहीं है, मैं आज आपको बताऊंगा। हमारे ब्रेन के अंदर स्पेशल ब्रेन सेल्स होते हैं जिसे हम कहते हैं मिरर न्यूरॉन्स। इसका काम होता है जो हम कोई चीज कोई करता है तो उसे देखकर कॉपी करना। इसका लिंक एम्पैथी और सोशल बॉन्डिंग के एतबार से है। इसलिए हम कभी भी किसी को जमाई लेते हुए देखते हैं तो ये मिरर न्यूरॉन्स काम करते हैं और हम भी वो चीज करते हैं। इसलिए रूम में कभी भी कोई एक जन जमाई लेता है तो उसे देखकर हर कोई जमाई लेने लगता है। तो आप मुझे बताओ, क्या इस वीडियो के दौरान आपको भी जमाई आई क्या? मुझे बताकर कमेंट करना। So guys, do like, share and subscribe and keep yourself updated for such interesting content. Thank you so much.